हेलो दोस्तों, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। दोस्तों, आज मेरे पास एक लैपटॉप आया है जिस पे कीबोर्ड रिप्लेसमेंट होना है एंड एसएसडी इंस्टॉल होना है विद हार्ड डिस्क। बिकॉज क्या हो गया है कि इसका कीबोर्ड बिल्कुल डेड हो चुका है, जैसे आप देख रहे होंगे कीबोर्ड की हालत। इसलिए मैंने इस पे डेल का रिप्लेसमेंट करूंगा ओरिजिनल कीबोर्ड, और इस पे विंडोज 10 इंस्टॉल है, तो इस पे मैं एसएसडी इंस्टॉल करके इस पे विंडोज 11 इंस्टॉल करूंगा। तो पूरी प्रोसेस देखते हैं अपन कि ये कैसे करते हैं। तो सबसे पहले मैं इसे शट डाउन कर लेता हूँ। और हाँ दोस्तों, सबसे पहले डेटा रिक्वायरमेंट बहुत ज़रूरी है, तो आप अपने डेटा को ज़रूर सेव कर लें। जैसे कि मैं देख रहा हूँ यहाँ पे मुझे 2 ड्राइव दिख रही है। तो मेरा जब मैं विंडोज़ 11 इंस्टॉल करूँगा, बिकॉज ये विंडोज़ 10 है, तो मैं जब विंडोज़ 11 इंस्टॉल करूँगा तो ये सी बिल्कुल फॉर्मेट हो जाएगा। तो इसलिए मैंने पूरा डेटा इस पर कॉपी करके रख लिया है वीडियो ऐप पे। तो इसमें पूरा डेटा आप भी अपनी सेकेंडरी ड्राइव पे पूरा डेटा सेव कर लें। तो चलिए फटाफट इसके हम क्लोज करते हैं और शट डाउन करते हैं, और इसमें हम कैसे इंस्टॉल होगा कीबोर्ड और एसएसडी वो देखते हैं। शट डाउन। जैसे कि ये शट डाउन हो चुका है, तो इस पे एसएसडी इंस्टॉल करना है विथ हार्ड डिस्क। तो मैं जैसे दिखा रहा हूँ आपको कि इसमें हार्ड डिस्क पहले से इंस्टॉल है, जिसपे हमारा डेटा है। हार्ड डिस्क यहाँ पे इंस्टॉल है। मैं एसएसडी डीवीडी राइटर पे इंस्टॉल करूंगा, इसलिए मैंने डीवीडी राइटर के लिए कैडी लेके आई हुई है। तो इस कैडी पे हम कैसे इंस्टॉल करते हैं एसएसडी वो भी देखेंगे, और कीबोर्ड कैसे रिप्लेसमेंट करते हैं। तो सबसे पहले हम कीबोर्ड रिप्लेसमेंट कर लेते हैं, क्योंकि वो इजी टास्क है, इसे आप आसानी से कर सकते हैं। नॉर्मली आपको लैपटॉप ओपन कर लेना है, और स्क्रू ड्राइवर की मदद से आपको कीबोर्ड को ओपन कर लेना। सबसे पहले आपको एक चीज़ ध्यान रखना है कि आप पीछे देख लेना कि कीबोर्ड में कहीं स्क्रू, कई कई लैपटॉप में क्या होता है पीछे कीबोर्ड में स्क्रू दिया रहता है यहाँ पे, तो आपको वो चेक कर लेना है नॉर्मली। अगर वो नहीं दिया है तो आप उसको नॉर्मली ओपन कर सकते हैं। मैंने इसे पहले से खोल के रखा हुआ था, इस पर भी देख लेता हूँ मैं। ये हार्ड डिस्क लगी, यहाँ पे कोई ऐसी यहाँ पे कीबोर्ड का स्क्रू नहीं दिख रहा है, तो मैं नॉर्मली कीबोर्ड को ओपन कर सकता हूँ। तो इसको आप, ये यहाँ पे आप देख रहे होंगे, आपको यहाँ पे हल्के हल्के लॉक दिख रहे होंगे। ये लॉक को आपको ओपन करना है। ये लॉक को आपको ओपन करना है। ये लॉक पे, ये देखिए कीबोर्ड बाहर आने लगा। ये लॉक अभी भी फंस हैंग है। इसको मैं ऐसे कर, ये देखिए ये भी लॉक ओपन हो गया, ये भी लॉक ओपन हो गया, और ये मेरा कीबोर्ड नॉर्मली बाहर आ गया। तो आजकल के जो लैपटॉप आ रहे हैं लेटेस्ट, उसमें इंटरनल कीबोर्ड है, तो वो उसकी प्रोसेस अलग है गाइस। लेकिन ये जो ओल्ड लैपटॉप है उसकी प्रोसेस ईजी है। तो आप ये कीबोर्ड को नॉर्मली निकाल सकते हैं। ये कीबोर्ड पहले से अलग था, क्योंकि ये शॉर्ट कर रहा था, क्योंकि ये डेड हो चुका था। तो नॉर्मली ये लॉक को आप ऐसे ऊपर करके इस कीबोर्ड को निकाल सकते हैं। तो न्यू जब जैसे लगाएंगे तो आप समझ जाएंगे। मैं न्यू कीबोर्ड को ओपन कर लेता हूँ। ये डेल का न्यू ओरिजिनल कीबोर्ड है। ओरिजिनल कीबोर्ड की पहचान है कि यहाँ पे पूरा ब्लैक होता है। जब अगर आप कंफर्टेबल कीबोर्ड लेके आते हैं तो उसमें 3 वन की वारंटी मिलती है। ये डेल का ओरिजिनल कीबोर्ड है। इसकी पहचान ये है कि इसके कीज बहुत सॉफ्ट होते हैं, और बैक पे आपको यहाँ पे पूरा कवर मिलेगा। अगर आप कंफर्टेबल या अदर कंपनी का कीबोर्ड लेके आएंगे तो उसकी कीज थोड़ा सा हार्ड होंगी आपको, और यहाँ पे आपको बैक में आपको कोई कवर नहीं दिखेगा, कीज नॉर्मली सिर्फ दिखेंगी, तो वो बेटर नहीं रहता है। थोड़ा सा प्राइस ज़्यादा होता है डेल कीबोर्ड का, 1000 1200 के अंदर मिल जाता है आपको। लेकिन कंफर्टेबल आपको 450 500 में मिलता है, तो वो उसमें 3 महीने की वारंटी आती है, तो कोई बेनिफिट नहीं है, इसलिए आप ओरिजिनल ही लगाएं। अब नॉर्मली क्या करना है, ये आपको, ये देखिए ये आपको यहाँ पे लॉक दिख रहा है, ये लॉक यहाँ पे पिंच होंगे, ये यहाँ पे। तो आपको पहले इसको, यहाँ पे देखिए ये अप लिखा हुआ है, ये ऊपर रहेगा। आपको ये नॉर्मली इसे ओपन कर लेना है, और इस पे ऐसे सेट करना है आपको। इजीली टास्क है, आराम से आप कर लेंगे। वहाँ पे लॉक बने हुए हैं, बस आपको लॉक पे बैठाना है उसे। ये देखिए मैंने लॉक पे बैठा दिया, और इसको आप इसे बंद कर दीजिए, और नॉर्मली आप इसे इसे पिंच करके और लॉक पे प्रेस कर दीजिए। ये देखिए आवाज़ आ रही है ना आपको, लॉक पे प्रेस। ये मेरा कीबोर्ड इंस्टॉल हो गया। अब अपन स्टार्ट करके देख लेते हैं एक बार कीबोर्ड वर्क कर रहा है कि नहीं। तो गाइस की लैपटॉप ऑन हो रहा है।
अभी ये स्लो हो रहा है, इसीलिए इस पे एसएसडी इंस्टॉल करेंगे, उसके बाद देखेंगे बहुत फास्ट वर्किंग करेगा। एसएसडी होती है स्पीड के लिए। देखिए लैपटॉप ऑन हो चुका है, अब हमें कीबोर्ड, देखिए कीबोर्ड वर्क कर रहा है। देखिए कीबोर्ड वर्किंग कर रहा है नॉर्मली। तो गाइस इस पे कीबोर्ड इंस्टॉल हो चुका है। अब हमारा नेक्स्ट, तो गाइस हमारा जो नेक्स्ट स्टेप है, अब अपन इसमें एसएसडी इंस्टॉल करेंगे। कीबोर्ड इंस्टॉल हो चुका है। एसएसडी इंस्टॉल करने के लिए नॉर्मली मैंने जो आपको पहले बताया कि मैंने ये कैडी परचेस की है, जो मार्केट में 100 रुपये में अवेलेबल है। मैं इसलिए इस कैडी का यूज कर रहा हूँ ताकि मैं डुअल स्टोरेज बनाऊंगा, क्योंकि इसमें मेरी हार्ड डिस्क ऑलरेडी इंस्टॉल है। इसलिए मैं इस पे एसएसडी विद हार्ड डिस्क दोनों चाहता हूँ। अगर मैं हार्ड डिस्क नहीं चाहता तो सिंपली मैं इसको हार्ड डिस्क के पोर्ट पे लगा देता, लेकिन मुझे इसमें हार्ड डिस्क भी चाहिए, इसलिए मैंने ये कैडी परचेज की। अब मैं इसे कैसे इंस्टॉल करूंगा, पूरा प्रोसेस में आपको देखिएगा। सबसे पहले मुझे क्या करना है, इस पे एसएसडी इंस्टॉल करना। तो ये जो मेरा डीवीडी राइटर है, इस डीवीडी राइटर की स्पेस पे मैं एसएसडी इंस्टॉल करूंगा। तो ये डीवीडी राइटर को यहाँ से प्रेस करके आप बाहर निकाल और नॉर्मली सिस्टम को शट डाउन कर दें आप। ये बाहर इसलिए निकाले क्योंकि ये अभी ओपन होगा, और ओपन होने के बाद इसकी जगह पे एसएसडी ये जो कैडी ये इंस्टॉल होगी, इसलिए मैंने इसको यहाँ से बाहर निकाल लिया। आप नॉर्मली ये जो बटन है इसको प्रेस करेंगे तो डीवीडी राइटर बाहर आ जाएगा। इसे शट डाउन कर दें। शट डाउन करने के बाद नॉर्मली इसको बैक कैसे कर लें। ये देखिए यहाँ पे हार्ड डिस्क इंस्टॉल है, इसलिए मैं इस पे अलग से निकाल, अगर मैं चाहता तो यहाँ पे ये जो एसएसडी है इसको यहाँ पे मैं इंस्टॉल कर सकता था, लेकिन मुझे यहाँ पे कैडी इंस्टॉल करना है विद एसएसडी, तो डुअल स्टोरेज चाहिए, इसलिए मैं इसको इंस्टॉल कर रहा हूँ। तो मैंने ये डीवीडी राइटर बाहर निकाल दिया, लेकिन देखिए यहाँ पे स्क्रू, इस स्क्रू को ओपन करना पड़ेगा तब डीवीडी राइटर। पहले अपन बैटरी रिमूव कर ले, बैटरी रिमूव करना बहुत जरूरी है। उसके बाद ये नट स्क्रू को ओपन कर ले, स्क्रू ड्राइवर की मदद से इसे ओपन कर ले, इजीली ओपन हो जाएगा। आपको स्क्रू बस देखना है कि स्क्रू कहाँ पे है। ये देखिए, ये मैंने स्क्रू को बाहर निकाल लिया। अब ये डीवीडी राइटर को आप नॉर्मली बाहर खींच सकते हैं। एक स्क्रू और दिख रहा है, स्क्रू को पहले प्रॉपर देख लें। जैसे एक स्क्रू और दिख रहा है तो इसे भी ओपन कर लेते हैं। अब इसको ऐसे बाहर खींच के आप रिमूव कर सकते हैं। एक स्क्रू शायद यहाँ पे और अभी है, पूरे ओपन कर लिए। आपको नॉर्मली ये यहाँ पे दिख रहा होगा, इसको आप थोड़ा सा इसको पुश करना पड़ेगा आपको, तो आपका डीवीडी राइटर बाहर आ जाएगा। जी, ये आपका डीवीडी राइटर, ये डीवीडी राइटर आपका बाहर आ गया। इसके बाहर कर लीजिए, तो ये आपका डीवीडी राइटर बाहर आ गया। अब ये क्या करना है, जो डीवीडी राइटर है, ये जो कैडी है, ये सेम साइज आप देख रहे होंगे। मैं इसे ओपन कर लेता हूँ। ये देखिए, ये मैंने ओपन कर लिया। इस पे स्क्रू है जो यहाँ पे एसएसडी इंस्टॉल होगी, ये स्क्रू कसने के लिए दिया है, ये टूल्स दिया है। ये अलग कर देते हो। ये देखिए, इसका साइज देखेंगे तो आपको ये सेम दिखाई देगा। तो ये इसी के साइज की कॉपी बनाई जाती है ताकि इस पे एसएसडी इंस्टॉल कर सके। तो हमें क्या नॉर्मली क्या करना है, ये जो आपका जो सेट है पूरा, इस सेट को आपको पूरा प्रॉपर लगाना है। ये जो सेट है ये खुल के यहाँ पे जो आपको होल दिख रहा है, इस पे ये सेट होगा। ठीक है, तो अपन फटाफट इसे ओपन कर लेते हैं। ये जो सेट है आप पूरा मिला ले प्रॉपर एक जैसे साइड में रखे। तो ये देखिए, ये वाले स्क्रू में ये वाला सेट यहाँ पे लगेगा, नहीं तो बाद में दिक्कत जाएगी। तो अपन इसे ओपन कर लेते हैं स्क्रू ड्राइवर की मदद से। सबसे पहले एक काम और करें, ये जो है ये भी रिमूव होगा ताकि ये कैडी पे लगे। ये रिमूव होगा, ये कैडी पे लगेगा। इसको नॉर्मल आप खींच के बाहर कर सकते हैं। ये जो चीज़ है ना, आपको इसको नॉर्मल खींच के बाहर करना है। ये देखिए, ये बाहर हो गया। ये ऐसे ये लॉक के थ्रू यहाँ पे जॉइंट रहता है। ठीक है, ये मैंने इसलिए बाहर किया है क्योंकि ये जो नई कैडी ली है, इस पे यहाँ पे ये ऐसे सेट होगा। मैं आपको प्रॉपर दिखा दूंगा। अभी एक बार जब बाहर निकलिए, मैंने इसलिए इसको बाहर निकलवाया था ताकि ये जो इसकी बटन वाला जो दबाने वाला रहता है लॉक वाला, ये इसको आप नॉर्मली खींच के बाहर निकाल सकते हैं। एक लॉक थोड़ा सा टूटेगा तो उससे कोई दिक्कत नहीं है। ठीक है, ये अपन बाहर निकाल के अब इसको अपन नॉर्मली बंद कर सकते हैं। अब इसका यूज खत्म होगा कि ये यूजलेस हो गया, क्योंकि आजकल सब चीजें पेन ड्राइव से होती है। डीवीडी राइटर और डीवीडी राइटर का यूज नहीं होता क्योंकि सीडी डीवीडी वैसे ही बंद हो चुकी है। अब मैं इसे मिला लेता हूँ कि जैसे लॉक बंद हो गया, अब मैं इसे मिला लेता हूँ।
ठीक है गाइस, तो ये देखिए, ये अब ये सेम एक जैसे रख के आपको यहाँ पे ये मिलाना पड़ेगा। ये सेम एक जैसे रख के आपको इसको मिलाना पड़ेगा। अब मैं इसको लॉक ओपन करके ये वाले लॉक, ये देखिए मैंने ये बराबर मिला लिया, ये मिल गया, तो मेरे को ये यहाँ पे ए टू जेड वैसे ही लगाना पड़ेगा। तो मैं इसे ओपन कर लेता हूँ। ये जरूर ध्यान रखें, नहीं तो फिर आपका उस पर बैठेगा नहीं। कभी कभी स्क्रू ड्राइवर से तो दूसरा स्क्रू ड्राइवर यूज कर सकते हैं। देखिए मैंने ये लॉक ओपन कर लिया है। अब इसको वैसे के वैसे यहाँ पे मैं शिफ्ट कर दूंगा। ये वैसे के वैसे मैं यहाँ पे शिफ्ट कर दूंगा। अब मैं इसका काम खत्म हो गया डीवीडी राइटर, इसको अलग कर देता हूँ और मैं यहाँ पे शिफ्ट करके स्क्रू को वापस टाइट कर देता हूँ। एक स्क्रू टाइट हो गया, दूसरे स्क्रू भी टाइट कर देता हूँ। हमें सेम उसको डीवीडी राइटर जैसा ही बनाना है, क्योंकि वो पूरा साइज रहता है, तो पूरा वैसे ही आपको चेक करके बनाना होगा। गाइस तो देखिए मैंने इस डीवीडी राइटर को जैसा था वैसे उसके जैसे बना दिया। ये स्क्रू मैंने वापस उसकी जगह पे कर दिया ताकि ये लॉक पे जाके फंसे। अब हमारा काम होता है डीवीडी, ये एसएसडी को अपन को इस पे इंस्टॉल करना है। मैं एसएसडी को फटाफट ओपन कर लेता हूँ। ये देखिए, ये एसएसडी का लॉक है, ये आपको देखना पड़ेगा। ये यहाँ पे ये होल दिए हुए हैं, ये चार आपको दिख रहे हैं। ये जो स्क्रू दिया हुआ है ये इसी के लिए दिया हुआ है। और ये देखिए आपको एसएसडी पे भी, एसएसडी पे भी आपको चार होल दिखाई देंगे। ठीक है, ये देखिए चार होल आपको एसएसडी, आपको नॉर्मली ये लोग जो पावर दिख रहा है आपको, देखिए छोटा लोग है साटा का, ये बड़ा पोर्ट है, ये आपको दिख रहा है। आपको नॉर्मली उस पर सेट करके से बैठा लेना है और नॉर्मली इसको ऐसे पिंच कर देना, ये इजीली चला जाएगा। गाइस तो जैसे कैडी लग चुकी है, अब ये इसलिए उठी कि यहाँ पे लॉक करना पड़ेगा, जैसे मैंने आपको पहले बताया हुआ था कि ये स्क्रू आता है तो स्क्रू को ओपन कर ले। तो ये 4 स्क्रू इसी कैडी के साथ में आते हैं, तो नॉर्मली आप इसको इसे टाइट कर दें। इजी टास्क है गाइस, ज़्यादा हैवी टास्क नहीं है। और 100 रुपए की कैडी आती है, तो कोई दिक्कत नहीं। अगर आपसे कुछ दिक्कत हो जाती है, कैडी खराब हो जाती है, तो आप दूसरी भी ले सकते हैं। मैं एक एक करके चारों स्क्रू को टाइट कर देता हूँ ताकि हमारी कैडी उस पर फिक्स हो जाए। बस समझ समझ के कीजिएगा तो आपको इजी टास्क लगेगा। नॉर्मली कोई भी कर सकता है घर पे। देखिए लास्ट स्क्रू बस और बाकी है। जी देखिए पूरा कैडी अब फिक्स हो चुकी है स्क्रू की हेल्प से। अब यहाँ पे जो मैंने ये निकाला था डीवीडी राइटर का, इसको आपको नॉर्मली यहाँ पे सेट करना है। यहाँ पे आप ये इसका ये देखिए ये लॉक हो गया, पूरा डीवीडी राइटर जैसा बन गया। आपको अगर लगे तो यहाँ पे आप सेलो टेप से भी हल्का पिंच कर सकते हैं ताकि ये बाबा थोड़ा सा लूज हो जाता है ये, क्योंकि कॉपी रहती है तो एडिट नहीं रहेगी, ये ओरिजिनल रहती है। तो ये डीवीडी राइटर, लेकिन ये अपन कॉपी, तो ये ऐसी चीज नहीं रहती, तो आप उसमें टेपिंग भी कर सकते हैं। अब इसको नॉर्मली आपको यहाँ पे ये जैसे पहले था वैसे आपको ये लगा दो, और जो स्क्रू आपने पहले निकाला था वो स्क्रू को आपको नॉर्मली वापस पिंच कर देना है इसमें। ये मैंने स्क्रू को ड्राइवर को वापस लगा दिया। डीवीडी राइटर एंड एससीडी राइडर को निकाल के मैंने एसएसडी कैडी के साथ इंस्टॉल कर दी है। अब ये मैंने इसलिए भी ओपन किया, इसे भी ओपन कर देता हूँ, इसे भी बैक कर देता हूँ वापस। अब अपन इस पे विंडोज 11 इंस्टॉल करेंगे एसएसडी। ये मैंने 128 GB की एसएसडी ली हुई है। 128 GB, तो अंदर देखिएगा बायोस में जब अपन फॉर्मेट करेंगे तो आपको 128 GB की एसएसडी इस पे दिखाई देगी। तो अपना जो अगला टास्क है इसमें विंडोज इंस्टॉलेशन करना है एसएसडी पे, क्योंकि अपन को अब एसएसडी पे इंस्टॉल करना पड़ेगा तभी हमारा विंडो फास्ट चलेगा।
बैटरी भी लगा देता हूँ मैं वापस। अब थोड़ा सा काम वर्किंग है तो मैं इसे चार्जर पे लगा के काम करूँगा। ये मैं चार्जर लगा दूँ। और विंडोज़ 11 की मैंने पेन ड्राइव बनाई हुई है। एक मेरा वीडियो उस पर आप देख सकते हैं कि विंडोज़ 11 की पेन ड्राइव कैसे बनाई जाती है। तो मैंने विंडोज़ 11 की पेन ड्राइव बनाई हुई है। ये देखिए गाइस, मैंने ये विंडोज़ 11 की पेन ड्राइव बनाई है बूटेबल विदाउट टीपीएम सपोर्ट, क्योंकि हमारा ओल्ड लैपटॉप है और विंडोज़ 11 के लिए टस्ट मॉड्यूलर प्लेटफॉर्म की जरूरत पड़ती है, चिप की जरूरत पड़ती है, लेकिन इस पे इंस्टॉल नहीं है, तो इसमें विंडोज़ 11 इंस्टॉल नहीं होगा। लेकिन इसलिए मैंने विदाउट बाईपास किया हुआ है। ये कैसे बनता है आप नेट पे सर्च कर सकते हैं, यूट्यूब में भी आपको इसकी वीडियो मिल जाएगी कि हम बाईपास कैसे करें टीपीएम सपोर्ट को विंडोज़ 11 में इंस्टॉल करने के लिए। ये मेरा i3 थर्ड जनरेशन लैपटॉप है, इसमें विंडोज़ 11 सपोर्ट नहीं है, सिर्फ विंडोज़ 10 है और विंडोज़ 7 है, लेकिन मेरे को अब इसमें विंडोज़ 11 करना है, इसलिए मैंने इसको बाईपास किया टीपीएम सपोर्ट। अब मैं इसे नॉर्मली यूएसबी पोर्ट पे लगा देता हूँ और लैपटॉप को ऑन करता हूँ। लैपटॉप ऑन करता हूँ, बायोस में जाने के लिए मुझे F12 बटन प्रेस करनी पड़ेगी। डेल में बायोस में जाने के लिए F12 डिलीट F1 F2 अलग अलग की होती है। आप नेट पे जो भी आपका मॉडल है वो नेट पे सर्च करके बायोस में कैसे जाया जाता है, हाउ टू गेट बायोस, तो आप उस पर सर्च कर सकते हैं नेट पे और उसकी को प्रेस करना है। देखिए बायोस में जाने के लिए प्रिपेयर हो रहा है। ये बायोस आ गया और ये मेरी पेन ड्राइव दिखा दी, 8 GB की मेरी पेन ड्राइव है। ये मेरी पेन ड्राइव यहाँ पे शो करती है, तो नॉर्मली इसे मैं पेन ड्राइव से बोलता हूँ। ये देखिए गाइस, विंडोज बूट का ऑप्शन आ चुका है, ये विंडोज 11 का आ रहा है। अब मैं यहाँ पे नॉर्मली, मैं इंडिया से हूँ तो इंडिया सेलेक्ट करता हूँ। यहाँ पे फॉर्मेट करना तो आजकल इजी है, आप नेट पे भी सर्च कर सकते हैं कि हाउ टू फॉर्मेट विंडोज एमएस ऑफिस, जो भी आपका लैपटॉप है उसे आप कैसे कर सकते हैं। अगर आपको नहीं तो मेरे कमेंट बॉक्स में आप दे सकते हैं कि कैसे फॉर्मेट करें, तो मैं उस पर भी एक प्रॉपर वीडियो बना दूंगा। ये लाइसेंस एग्रीमेंट आ रहा है, मैं इसे एक्सेप्ट कर लेता हूँ, देन नेक्स्ट पे क्लिक करता हूँ। एनी कस्टमर को अपग्रेड नहीं करना कि विंडोज 11 अभी लेटेस्ट ही है, अभी विंडोज 12 या जो भी है, माइक्रोसॉफ्ट ने कोई अभी लेटेस्ट विंडोज नहीं दिया है, तो मैं इसे अपग्रेड नहीं करूंगा। यहाँ पे मैं कस्टम सेटिंग पे इंस्टॉल करूंगा, ये कस्टम इंस्टॉलेशन। अब ये देखिए मेरी पे यहाँ पे हार्ड ड्राइव पूरी शो हो गई है, ये मेरी हार्ड ड्राइव शो हो गई है। और ये देखिए मेरी 128 GB की जो मैंने बताई थी एसएसडी, आफ्टर इंस्टॉलेशन ये थोड़ा सा कम ले लेता है स्पेस, क्योंकि बायोस की कुछ सेटिंग होती है, पूरा 128 GB नहीं दिखेगा, 120 GB दिख रहा है। ये मेरी अनलोकेटेड स्पेस, मतलब ये जो मेरी एसएसडी है लैपटॉप ने रीड कर ली, जो मैंने डीवीडी राइटर की जगह पे लगाई थी। बाकी ये जो मेरा है ये विंडोज इंस्टॉलेशन, तो मैंने आपको बताया था मैंने डेटा सेव किया है वीडियो ऐप करके, एक ड्राइव है मैंने बनाया था उसमें से, तो मैं इससे फॉर्मेट नहीं करूंगा, बाकी मैं सब ड्राइव को फॉर्मेट कर दूंगा नॉर्मली। तो मैं इसे भी फॉर्मेट कर देता हूँ, डिलीट कर दूंगा मैंने ये डिलीट किया, इसको ओके किया, देन नेक्स्ट पार्टीशन को भी मैंने डिलीट किया। ये इजी टास्क है, फॉर्मेटिंग आजकल हर कोई कर लेता है। मैंने प्राइमरी को भी डिलीट कर दिया, जिसमें विंडोज से इंस्टॉल है मेरा। आप नहीं भी डिलीट करोगे तो आप डायरेक्ट इंस्टॉल कर सकते हो, लेकिन ये डुअल बूट में बन जाएगा, लेकिन नॉर्मली मैंने इसे डिलीट किया। अब मैं ये वीडियो ऐप वाले को डिलीट नहीं करूंगा क्योंकि इसमें मेरा डेटा है। अब मैं ये नॉर्मल सेकंड वाले को डिलीट करूंगा, उसे मैं टच नहीं करूंगा क्योंकि उसमें मेरा डेटा है। इसे भी डिलीट किया मैंने। गाइस लगभग मैंने सभी चीज को डिलीट कर दिया, बस मैं इसे डिलीट नहीं करूंगा। ये मेरी 2.5 GB करीब का है, क्योंकि इसमें मैंने नाम भी देके रखा था वीडियो ऐप, इसमें मेरा डेटा है, मेरी वीडियोस है, मेरे बहुत काम की चीजें, जिससे मैं फॉर्मेट या डिलीट नहीं करूंगा। बस मेरा का ये, अब मेरी एसएसडी स्पेस पे न्यू पे जाऊंगा मैं, ये एसएसडी को सिलेक्ट करूंगा। ये मैं जो स्पेस मेरी हार्ड डिस्क की 1 TB हार्ड डिस्क लगी है, ये 500 GB है, 500 GB है, तो ये मेरी 1 TB हार्ड डिस्क लगी हुई है, तो इसे मैं अंदर से पार्टीशन बना लूंगा। लेकिन अभी मैं नॉर्मली एसएसडी पे विंडोज इंस्टॉल करूंगा। ये पे न्यू पे क्लिक करूंगा, विंडोज एसएसडी को सिलेक्ट करके न्यू पे क्लिक करूंगा एंड अप्लाई ओके करूंगा। ये देखिए अप्लाई ओके करने के बाद फिर नीचे आऊंगा और ये प्राइमरी 120 GB को मैं सेलेक्ट करके नेक्स्ट पे क्लिक कर दूंगा और विंडोज इंस्टॉलेशन स्टार्ट होगा। अब मैं अपडेट, तो गाइज़ हमारा विंडोज़ इंस्टॉल हो चुका है, विंडोज़ 11 की फर्स्ट स्क्रीन अपीयर हो चुकी है। अब नॉर्मली सेटिंग करना है, आप जिस भी कंट्री से बिलोंग करते हैं यहाँ पे नेक्स्ट, ये सब सेटिंग आप फटाफट इंस्टॉल कर लीजिएगा, इजी है। यहाँ पे इंग्लिश इंडिया, देन स्किप,
ये देखिए विंडोज़ 11 पे नेट ज़रूर कनेक्ट मांगता है। अगर आपके पास नेट अवेलेबल हो तो आप कनेक्ट कर लें। अगर आप नेट अभी कनेक्ट करेंगे तो ये अननेसेसरी अपडेट लेने लगेगा। इसलिए मैं इस स्क्रीन को बाईपास करूँगा। बाईपास करने का सिंपल तरीका आपको कीबोर्ड की सहायता से शिफ्ट के साथ F10 प्रेस करना है तो आपको कमांड प्रॉम्प्ट ओपन होगा। इसे मैं बाईपास कर रहा हूँ नेट कनेक्टिविटी को। ऐसे नॉर्मल स्किप करने का ऑप्शन यहाँ पे नहीं आ रहा। अभी देखिए स्किप करने का ऑप्शन यहाँ पे अपीयर नहीं हो रहा, सिर्फ नेक्स्ट। जब तक कि मैं कनेक्ट नहीं करूँगा तब तक ये नेक्स्ट पे करने नहीं देगा। लेकिन मैं अभी कनेक्ट नहीं करना चाहता हूँ क्योंकि अननेसेसरी अपडेट लेगा और आधा एक घंटा मेरा बर्बाद होगा। इसलिए मैं इसको बाईपास करूँगा इस विंडो को। तो बाईपास करने के लिए देखिए मैं अभी यहाँ पे स्किप का ऑप्शन नहीं आ रहा। अब मैं क्या करूँगा, कीबोर्ड की सहायता से ये शिफ्ट के साथ आपको F10 प्रेस करना है। शिफ्ट के साथ जैसे आप F10 प्रेस करेंगे देखिए यहाँ पर आपको कमांड प्रॉम्प्ट ओपन हो जाएगा। कमांड प्रॉम्प्ट ओपन करके आपको सिंपल टाइप करना है BABA बाईपास NRO नेटवर्क कनेक्टिविटी। एक बार आप देख लीजिए इसे OOB, ठीक है। देन आपको इसको इंटर करना है। मांग रहा है क्योंकि मैंने वो जो कमांड चलाई थी इसलिए फिर से ये सेटिंग मांग रहा है। फिर मैं इंडिया सेलेक्ट करूँगा, इंग्लिश इंडिया, यस, स्किप। अब देखिए अगर आप अब यहाँ पे देखिए अब आपको ये आई डोंट हैव इंटरनेट ये ऑप्शन पहले आपको ब्लैंक आ रहा था, पहले ब्लैंक आ रहा था ये ऑप्शन आपको। अब देखिए यहाँ पे अब आ रहा है स्किप दिस स्टेप। अब मुझे नेट कनेक्ट करने का ऑप्शन यहाँ पे नहीं दे रहा है। ये देखिए आई डोंट हैव अ इंटरनेट। ये पहले आपको हाइड था, अब मैंने वो जब कमांड चलाई तो अब ये ऑप्शन अनहाइड हो गया। अब मैं यहाँ पे नॉर्मली कनेक्ट वो कर दूंगा, आई डोंट हैव अ इंटरनेट कनेक्टिव विद लिमिटेड सेटअप। यहाँ पे अपना नाम दे दूंगा, जो भी आपका नाम हो आप अपना नाम दे दीजिए, नेक्स्ट कीजिए। पासवर्ड मैं अभी इंटर नहीं करूँगा। बाकी ये जनरल सी सेटिंग है, सबको एक्सेप्ट कर लीजिए आप। नेक्स्ट नेक्स्ट नेक्स्ट। ये देखिए विंडोज़ 11 की फर्स्ट स्क्रीन अपीयर हो चुकी है। थोड़ा से ग्राफिक्स व्यू ज़्यादा है, ये सब चीज़ें आपने तो देखी होगी, कोई बड़ी सी चीज़ें नहीं है। इसे मैं नॉर्मल रिफ्रेश कर लेता हूँ। स्टार्ट बटन को इसने एप्पल की तरह यहाँ पे सामने दे दिया है। अब हमारा पे आपको यहाँ पे दिख रहा होगा, यहाँ पे माई कंप्यूटर दिस पीसी नहीं दिख रहा, तो इसके लिए आपको पर्सनलाइज में सेटिंग क्लिक करना है। पर्सनलाइज में क्लिक करेंगे, यहाँ पर आपको थीम्स पे क्लिक करना है। ये थीम्स पे क्लिक करेंगे आप। थीम्स पे क्लिक करके यहाँ पे आपको डेस्कटॉप आइकन पे क्लिक करना है। ये डेस्कटॉप आइकन पे क्लिक करेंगे, ये माई कंप्यूटर को टिक कर लेंगे, यूजर फाइल को टिक कर लेंगे। इसे टिक करके यहाँ पे अप्लाई ओके पे क्लिक कर देंगे। जैसे अप्लाई ओके पे क्लिक करेंगे तो देखिए आप यहाँ पे दिस पीसी माई कंप्यूटर के आइकन अपीयर होगा। इसको अपन सॉर्ट बाई आइटम टाइप कर लेते हैं और यहाँ पे देखिए मुझे ये मेरा वीडियो है और यहाँ पे SSD मेरी जो हार्ड ड्राइव नहीं थी, मैं हार्ड ड्राइव को भी एक्सेस कर लेता हूँ जो मेरी बची है। मैनेज पे क्लिक करके ये आप स्पीड देख रहे होंगे। अभी ये स्पीड हार्ड डिस्क पे आपको इतनी प्रॉपर स्पीड नहीं मिलती, जस्ट क्लिक करने पे ये वर्किंग फटाफट कर रहा। अब ये देखिए मेरी हार्ड ड्राइव है जो मैंने फॉर्मेट की थी, C ड्राइव जिसमें पहले इंस्टॉल था। अब इसको मैं न्यू नेक्स्ट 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 फिनिश। अब नॉर्मली आप जनरल सॉफ्टवेयर नेट से कनेक्ट करके आप इंस्टॉल कर सकते हैं गाइस। यहाँ पे अपनी SSD इंस्टॉल हो चुकी है और ये देख सकते हैं अब आपको आप नॉर्मली ये देखिए। थैंक यू गाइस। अगर कोई भी प्रॉब्लम हो आप मुझे कमेंट बॉक्स पे कमेंट करके अब मेरे से क्वेश्चन अराइज कर